हे हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। आपके वीडियोस में साउंड इफ़ेक्ट नहीं है तो कितनी बोरिंग हो जाती है ना आपकी वीडियो। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा साउंड इफ़ेक्ट्स के बारे में। कहाँ से आप साउंड इफ़ेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हो, कहाँ से आपको साउंड इफ़ेक्ट्स मिलेंगे एंड मेनी मोर। आज की इस वीडियो को करते हैं शुरू। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको गूगल क्रोम पे आ जाना है एंड देन उसके बाद यहाँ पे सर्च करना है pixabay.com। तो यहाँ पे फर्स्ट वाली वेबसाइट को ही आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद ये वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी। बहुत ही बढ़िया वेबसाइट है, बहुत ही किलर लेवल की। मतलब कुछ भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। मतलब ख़तरनाक वेबसाइट है भाई, मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी और बहुत ही किलर लेवल की है भाई। देखो यहाँ पे आप होम में हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे पिक्चर्स हैं। यहाँ पे आप अनकॉपीराइट पिक्चर्स है, यहाँ से डाउनलोड करके आप अपने वीडियोस में यूज़ कर सकते हो। देखो यहाँ पे मैं फ़ोटो पे गया, देखो बहुत सारी फ़ोटो है। आपको जो फ़ोटो चाहिए यहाँ से उठा के आप अपने वीडियो में डाल सकते हो। उसके बाद विक्टोस वीडियोस मैनी मोर्स। देखो यहाँ पे कैरेक्टर्स भी है, बहुत सारे कैरेक्टर्स आप अपने वीडियोस में यूज़ कर सकते हो। देखो यहाँ पे वीडियोस है, वीडियोस भी आप ग्रीन स्क्रीन। और ये मेन पॉइंट इस वेबसाइट का मुझे क्या लगा पता है, यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स है। वीडियोस में भी बहुत सारे फीचर्स है। देखो नेचर और ग्रीन स्क्रीन सब्सक्राइबर्स बहुत सारे। मतलब देखो मैं भी ग्रीन स्क्रीन पे जाता हूँ तो देखो ग्रीन स्क्रीन भी यहाँ पे अवेलेबल है। आप किसी भी ग्रीन स्क्रीन यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। आपको इधर उधर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और आपको लग रहा होगा कि मैं इस वेबसाइट की स्पॉन्सरशिप कर रहा हूँ, तो बिल्कुल भी आप गलत सोच रहे हो। मैं बिल्कुल स्पॉन्सर नहीं कर रहा हूँ। ये वेबसाइट जेन्युइन बच्ची है और मैं आपके लिए लेके आया हूँ इस वेबसाइट के कुछ फीचर्स। और यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट्स, म्यूज़िक, ओ भाई इतना सारा। मतलब एक वेबसाइट में मिलना ये बहुत बड़ी बात होती है। देखो साउंड, आप कौन से भी साउंड यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। देखो ये वाला देखो भाई, ख़तरनाक। मतलब नेक्स्ट लेवल की साउंड इफ़ेक्ट्स भी आप यहाँ पे से ऐड कर सकते हो। किसी भी लेवल की साउंड इफ़ेक्ट्स आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। मतलब ख़तरनाक लेवल की बन जाएगी यहाँ पे आपकी वीडियोस। और यहाँ पे देख सकते हो आप गीत वगैरह कुछ भी देख सकते हो। बहुत ही मतलब खतरा लेवल, किलर लेवल की, बहुत ही नेक्स्ट लेवल की ये एप्लीकेशन होने वाली है। आपको तो ट्राई करके ज़रूर से देखना। देखो पिक्चर्स में फिर से मैं बैकग्राउंड में आता हूँ। यहाँ पे बैकग्राउंड भी आप यूज़ कर सकते हो। मतलब आपके वीडियोस में ग्रीन स्क्रीन है, अगर कौन सी भी स्क्रीन है तो आप उसको हटाकर यहाँ पे बैकग्राउंड लगा सकते हो। ये वाले फीचर्स ओ भाई, मतलब बहुत ही नेक्स्ट लेवल के। मतलब एडिटिंग करने में बहुत ही मज़ा। मतलब आपको दिक्कत कभी नहीं होगी। एक .com पे आने के बाद आपको सभी कुछ एक ही .com पे मिलने वाला है। और वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग हुई है आज की तो वीडियो। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। जय हिंद।